दोस्तों, प्रयागराज महाकुंभ 2025 का आगाज़ 13 जनवरी से शुरू होकर 26 फरवरी तक होगा। लेकिन अभी भी प्रयागराज में मरम्मत का कार्य जारी है। दोस्तों, आपको बता दें कि अब की बार जो महाकुंभ लगने जा रहा है, यह स्वर्ग से भी सुंदर लगने वाला है। चारों तरफ सुंदरता ही सुंदरता आपको दिखेगी। इसी क्रम में प्रयागराज किले में अभी मरम्मत का कार्य जारी है। जहां भी लग रहा है कि अभी यहाँ मरम्मत की ज़रूरत है, वहाँ कुशल कारीगरों को द्वारा बुलाया गया है और लगातार काम जारी है। 13 जनवरी को ये सुसज्जित हो जाएगा और दूर दराज से लोग आएंगे।